सावन में महादेव को प्रसन्न करने के लिए आप ऐसा कुछ करें जिससे जो है महादेव आपकी इच्छा पूरी कर दें। आपके घर में अगर पैसे का आगमन नहीं होता है तो वो आना शुरू हो जाए। आप जो है धतूरा ले लेना है, इस तरीके से होता है ये लें। थोड़ा सा चंदन ले लें, लाल या फिर पीला या सफेद चंदन, और उसके अंदर धतूरे को जो है इस तरीके से आपको लेप कर देना है, पूरा इसकी कोटिंग कर देनी है, और उसको जो है शिवालय पे शिवलिंग पर दोनों हाथों से अपनी इच्छा बोलते हुए आपको चढ़ा देना है। जब आप धतूरा चढ़ाएं तो अपनी इच्छा को बोलना ना भूलें। आपको हमेशा ही अपनी इच्छा जरूर ही बतानी चाहिए महादेव को, और वहां पर बैठकर 5 मिनट के लिए ही सही आपको ओम नमः शिवाय चैंट करना है। आप ये उपाय जरूर करें क्योंकि आपको इससे बहुत ज्यादा लाभ होगा।